ये पक्षी पक्षियों में आइंस्टाइन है। एक्चुअली ये पक्षी सिर्फ केंचुए बम्स खाना पसंद करता है और ये कीड़े सिर्फ बारिश में जमीन पे आते हैं और वरना जमीन के अंदर रहते हैं। बस ये बात इस सीगल नाम के पक्षी को पता चल गई। बस फिर क्या, इस आइंस्टाइन के 14 ने दिमाग लगाया और आके जमीन के ऊपर नाचने लगा और फिर भाई साहब बिल्कुल ऐसी आवाज करने लगा जैसे कि बारिश की बूंदें गिर रही हूँ। बस फिर क्या, इन केंचुओं को लगा कि चलो सावन आ गया और जैसे ही केंचुए बाहर आए वैसे ही ये सीगल पक्षी उन्हें खा गया।